गाइस, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल ट्राई टू टीच कंप्यूटर कोर्स पर। मैंने इसमें आपको टाइपिंग ट्यूटर स्टार्ट कराया हुआ है। इसमें मैंने आपको लेसन में रेगुलर और अल्फ़ाबेटिक नंबर, और आज मैं कराऊंगा आपको एलकीज पे जाइए और ओके करना आपको। इसमें पूरा ये देखो टाइपिंग देख लीजिए, आपको ये टाइपिंग है और ये आपका टाइम स्टार्ट हो जाएगा स्पीड। और ये इसमें क्या है, आपका कीबोर्ड के सारे A से लेकर Z तक, मतलब पूरा कीबोर्ड इसमें शो करेगा, नंबर भी आएंगे। तो इससे आपको पूरे कीबोर्ड की नॉलेज मिल जाएगी। थैंक यू। आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, आप शेयर और सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और मुझे बताएं कमेंट करके कि क्या गलती है और क्या सही है। फिर मैं आगे आपको माउस के बारे में बताऊंगा, माउस की स्पीड आपको कैसे बढ़ानी है। थैंक यू।